होता है, इसको हम खोलेंगे क्योंकि हम पे बाइक की टूल किट इस साइड रहती है, राइट। और ये होगी हमारी टूल किट। ओके, सो टूल किट में हमें कुछ टूल्स रहते हैं या ठीक है। तो ये जो एलन की का टूल है, इन दोनों में से किसी एक से ये सीट खुलेगी। सो लेट्स चेक कि क्या ये है। हाँ, तो ये है गाइस हमारी बाइक की बैटरी। सबसे पहले ये जो क्लैंप है, ये इस शेप का, इसे खोलना पड़ेगा। इसे खोलने के लिए हम पे है, ये टूल किट में आता है, हिंदी में पाना कहते हैं, वैसे स्पैनर बोलते हैं। तो ये हम इसकी मदद से हम इसको खोल लेंगे। ठीक है, 3 बोल्ट हो गए हम पे इस क्लैंप के। तो अब ये क्लैंप ऐसे सिंपली हट जाएगा। ये होता है हमारी बैटरी को होल्ड करने के लिए। बट इस टूल की मदद से हम बैटरी के टर्मिनल्स खोल लेंगे। तो हमेशा सेफ साइड में रहने के लिए सबसे पहले हम नेगेटिव टर्मिनल हटाते हैं, क्योंकि नेगेटिव टर्मिनल कनेक्टेड होता है हमारी जो गाड़ी है उसके ग्राउंड पॉइंट से। ग्राउंड पॉइंट होता है हमारा चैसी पे। एक तरीके से बस समझने के लिए मान सकते हो कि चैसी पे नेगेटिव चार्ज है। तो अगर हम पहले पॉजिटिव हटाते हैं और इन केस हमारा टूल लग जाता है कहीं भी लाइक फ्रेम पे, तो क्या होता है, एक एक्स्ट्रा पाथ बन जाएगा करंट के लिए। तो उसके कारण शॉर्ट सर्किट होने के चांस ज़्यादा होते हैं और कभी कभी स्पार्क भी हो जाता है प्रोड्यूस। तो सबसे सही है पहले हटाओ नेगेटिव टर्मिनल। Two hours later. पहले कंपनी से फिटेड रहती है ये एक्साइड की बैटरी ETZ9, नॉन स्पेलेबल, सील्ड, मेंटेनेंस फ्री। ओके, इसको रख दो साइड पे। अब तो हम ला गए हैं नई बैटरी। घर के पास एक शॉप है, वहाँ से ला गए हम एमरॉन की APBTZ9R। इसका नंबर है। 4 साल की वारंटी है, 2 साल की गारंटी है। 12 वोल्ट 9 एम्पियर आर। ओके, सो ये है इसका पॉजिटिव टर्मिनल, ये इसका नेगेटिव टर्मिनल। तो ये आएगी आई थिंक ऐसे। तो हम पे जो ये नट है, हमें पहले इसका ये फिट करने पड़ेंगे नट्स। यहाँ पर ये जो ग्रूव्स बने हुए हैं, ये जो डिज़ाइन है, ये इसीलिए कि वहाँ हम नट फिट कर सके। नट लग चुके हैं। अब हमें इसको ऐसे लगाना है, पॉजिटिव साइड, नेगेटिव साइड। ओके, ठीक है, ये लग गया हमारा। यहाँ पॉजिटिव आएगा और यहाँ आएगा नेगेटिव। सबसे पहले लगा दिया पॉजिटिव टर्मिनल, ये आ गया हमारा बोर्ड। One eternity later. एक बार ट्राई कर लेते हैं फिर शुरू करके बाइक। बैटरी तो हमने लगा दी है। Relax and take notes while I take totes of the